सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अपना स्वागत है मेरे आज के नए धमाकेदार वीडियो के अंदर। तो गाइस देख सकते हो, आज हम सीधा अपने 3 मोटरसाइकिल, बाइक और एक रोड रोलर उनमें टोचन करने वाले। तो गाइस देख सकते हो, आ चुके सीधा पॉइंट पे और ले लेते अपना रोड रोलर। आपको तो पता होगा कि जो रोड रोलर होता है वो रास्ते बनाने के काम आता है। और गाइस हम अभी सीधा आज रोड रोलर से 3 बाइक अटैच करने वाले और देखने वाले कि रोड रोलर विनर हो पाता है या हम जो 3 बाइक लेने वाले वो विनर होते। तो देख सकते हो, हम पहले अपनी वाली जो RS है तो उसको ले लेते। और गाइस सॉरी, इसका नाम R5 और इसका नाम तो मुझे पता नहीं गाइस, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना जो भी इस वाली बाइक का नाम होगा। तो देख लेते सीधा हम अभी इसको रोड रोलर के अंदर फान लेते और गाइस रोड रोलर को थोड़ा आगे ले लेते और हम अभी अपनी स्प्लेंडर ले लेते। तो देख सकते हो अपनी स्प्लेंडर आ चुकी है और गाइस स्प्लेंडर और एक बाइक हमें लेनी पड़ेगी। तो इसको भी अटैच कर लेते। तो देख सकते हो आप, हमने दोनों व्हीकल को अटैच कर लिया है रोड रोलर के साथ। और गाइस हमें इसको इन व्हीकल को थोड़ा सा जो सीधे तरीके से अटैच करना होगा ताकि खींचने में आसानी हो जाए। तो देख सकते हो सीधा इसको यहाँ पे मैंने पूरा तरीके से टोचन फान लिया है और अपनी स्प्लेंडर को भी टोचन फान लिया है। और अभी हम सीधा अपनी बुलेट ले लेते हैं जो कि रॉयल इनफील्ड की आती है। तो हमें इसको भी अपनी रोलर के पीछे फान लेनी है। तो देख सकते हो हम अभी रोलर के पीछे स्प्लेंडर के आगे इसको फानते गाइस। तो देखते हैं अभी हम इसको अटैच कर पाते या नहीं पाते। तो मैंने पूरी तरीके से गाड़ी को अटैच कर लिया है और इसको हम अभी आगे के लिए देखते हैं गाइस कि रोलर को मैंने ऑन कर दिया है, वो भी रोलर पीछे में ही आ रहा है। तो गाइस मुझे तो लगता है कि रोलर से ये काम नहीं होने वाला। तो गाइस मैं सब गाड़ी को अपनी टोचन टूर्नामेंट से अलग अलग कर लेता हूँ ताकि गाइस हमें ये जो बुलेट है अपनी वो तो पूरी तरीके से भागती है। और गाइस इसके साथ में तो गाइस देख सकते हो हम अभी रोलर के साथ जो अपना मिट्टी वगैरह जो एक लेवल में लाता है मिट्टी को, वो वाली मशीन को हम अभी रोलर से खींचने वाले हैं। तो देखते हैं गाइस अगर हमारा रोलर इसमें काम करता है। और गाइस जो हमारा रोलर है वो शायद, तो गाइस देख सकते हो सीधा रोलर को हम अपने टोचन ट्रैक के ऊपर ले आते हैं और इसमें हम जो अपना मिट्टी को एक लेवल में लाता है वो वाली मशीन को हम अपने जिस रोलर के साथ उसकी टोचन करेंगे। तो देख सकते हो ये आ चुका है अपना वो वाला मशीन।
जिसका नाम तो मुझे नहीं आता, तो ग्रेडर ग्रेडर बोलते हैं भाई इसको। तो मैंने यहाँ पे पढ़ के अपने को बता दिया। तो हम इसकी टोचन हम अपने वाले रोलर के साथ करने वाले, जिसका नाम मैंने बूढ़ा भाई रखा हुआ है। तो गाइस इसको हम अभी अपने ग्रेडर के पीछे फान लेते हैं इसकी टोचन, और देखते हैं गाइस हमारा ग्रेडर विनर हो पाता है या हमारा बूढ़ा भाई जो कि है रोलर। तो देख लेते हैं। अभी मैं बैठ जाता हूँ अभी अपने वाले ग्रेडर पे, और गाइस टोचन को ऑन कर दे। तो 1 2 3 स्टार्ट। तो गाइस फर्स्ट राउंड में तो अपना बूढ़ा भाई हार मान चुका है। बूढ़ा भाई ने तो हार मान ली, और मैं अभी अपने बूढ़े भाई के ऊपर बैठ जाता हूँ, और देखते हैं कि हमारा बूढ़ा भाई टोचन को जीत पाता है या नहीं। तो गाइस इसने तो ये वाला राउंड भी पूरी तरीके से फेल हो चुका है। तो अभी हम अपने सेकंड राउंड को देखते हैं। तो गाइस थर्ड वाले राउंड को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो गाइस तीसरे राउंड में भी हमारा रोलर पूरी तरीके से हार चुका है। और गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और वीडियो में कमेंट भी कर देना कि अगली टोचन किससे करे और कौन से व्हीकल से करे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और बाय बाय।